ये बताएं भाई साहब, अगर कोई आपका अपना करीबी बंदा निकल आए तो वो कहे कि जिस पे आपको 100% एतबार आ जाए, वो कहे कि मुझे कुछ महीने किस्तों पे टाइम पे चाहिए, गाड़ी मिल सकती है? या बंदा आपके सामने आए 1 to 1 बैठे, अगर पसंद आ जाए तो हो सकता है? आज ही कर ले, मतलब किस्तों पे मिल सकती है गाड़ी आपकी खिदमत में लेकर आ गए हैं जी। सुजुकी कल्टस के लवर मॉडल की बात करें तो 2004 मॉडल है। बताएं शावर का क्या सीन है? मुकम्मल और सीरो शिलो की गारंटी। आए ना बानर खोलिएगा। चेक करते हैं जी मज़ीद डिटेल। सीलो की सर गारंटी है? जो कोई हल्की बुल्की है डैमेज? नहीं कोई डैमेज चेक कोई बंदा ले अपना डेंटर पेंटर बेशक साथ पेंटर साथ ले गया है, पेंटर भी से ले गया और अब ये बताएं, कोई गाड़ी आपसे लेता है हल्का हल्का कुछ तो काम होता है? अगर काइंडली खुले लफ्ज़ों में बता दें कि ये काम है। नहीं है, सारा काम हुआ हुआ है बिल्कुल ओके। क्या एवरेज देती है? ये दे रही 14-15 दे रही है। 14-15। अच्छा। और टायरों की सर क्या अपडेट है? 50। डिग्गी खुलती है? चेक कराइएगा। चेक करते हैं जी। पिछले टायर भी बिल्कुल ओके आपको नज़र आएंगे और नंबर वगैरह भी लाहौर VXR। एसी में ऑप्शन है सर? एसी है, हीटर। एसी हीटर वर्किंग में? इनमें क्या एवरेज देती है? अभी तो वैसे यूज़ नहीं किया। अच्छा, कभी यूज़ नहीं किया। चलें जी। इंटीरियर और इधर से भी गाड़ी की हालत मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जी। डैशबोर्ड की लुक और इधर से कुछ ऐसी हालत। आपको कौन सी गाड़ी का रिव्यू चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि भाई साहब फलां मॉडल फलां गाड़ी का रिव्यू काइंडली कर दें। अब ये बताएं कि आपका एतबारी बंदा जिस पे आपको 100% एतबार आ जाए, 2 महीने 3 महीने टाइम पे गाड़ी हो सकती है? टाइम पे बिल्कुल नहीं, 1 महीना भी नहीं, कुछ दिन भी नहीं? अच्छा सर, क्या फिर डॉक्यूमेंट क्लियर मिलेंगे? ये मेरे नाम पे है गाड़ी। अच्छा, रिटर्न फाइल है, रिटर्न फाइल, बायोमेट्रिक, लाइफ टाइम। फुल फाइनल कितना है ये काइंडली बता दें। 7.5 डिमांड है? डिमांड है 7.5 780 डिमांड है, लेकिन मौके पे प्यार मोहब्बत हो जाएगा। 2004 मॉडल होंडा के लवर मुतवज्जे हो सकते हैं जी। नंबर वंबर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर आप कहते हैं नंबर आप नहीं दिखाते तो क्या फ़ायदा। 2004 मॉडल होंडा सिविक हैं। बताएं शावर जेन्युइन क्या सीन है? छत अपना, बाकी शावर है। छत अपना है, बाकी नीचे नीचे शावर है। फ्रंट दिखाएं सर। बैनर खुला है। चेक करते हैं जी मज़ीद डिटेल गाड़ी की। और कोई खामियां खूबियां खुले लफ्ज़ों में? सारी होती नहीं, कोई 10-20 रुपये का काम करवाने लायक कुछ? और एवरेज क्या देती है? एवरेज लाभ में देती है 14-15, लोकल 11-12। और ठीक हो गया जी। और टायर वायरों की भी मैं अपडेट आपके साथ शेयर करूँ तो कुछ ये लोग बन रही है। पीछे ही जाते हैं तो पीछे भी आपको मैं चेक कराऊँ। जो पीछे डिग्गी साइड दिखाइएगा ना, डिग्गी विग्गी खुली है तो वो दिखा दें। अच्छा, ओपन हो गई है अभी। ऊपर करें सर आप ही। टायरों की क्या अपडेट है? चारों एक ही जैसे? टायर पिछले थोड़े से नरम है, अगले ठीक है। अगले थोड़े ठीक हैं, अगले ठीक है, इधर सारे ठीक है, इधर थोड़ा सा उससे थोड़ा फ़र्क आ जाता है। अच्छा जी, दिखा देते हैं। कोई ऐसा वैसा कोई और कोई खामी खूबी? कोई कमी नहीं है, बिल्कुल ओके वाला सीन है। होंडा के ये कहते हैं कि एवरेज में थोड़ा वो कम देती है, ये बात होती है कि दूसरी गाड़ियों से होंडा की एवरेज के हवाले से क्या कहेंगे, ठीक होती है या कम होती है? 15 होती है, बाकी तो सिटी ज़्यादा करती है वो। पावर विंडो वगैरह आपको देखने में नज़र आ जाएंगे। और AC हीटर LCD वगैरह सब वर्किंग? सब वर्किंग में। अच्छा जी, ये है जी गाड़ी की लोग इधर से हैं। और बता देना जी आपने मुझे कि गाड़ी आपको कैसी लग रही है। मज़ीद डिटेल पूछते हैं, गाड़ी के ऑनर मौजूद हैं तो ये भी इनसे पूछ लेते हैं। और डिमांड क्या कर रहे हैं? फाइनल हो जाएगी, फाइनल से भी एक और फाइनल नहीं होता वो वाला बताएं। 1280 तक हो जाएगी। इधर डिमांड कितनी हो रही है? 1360। 1280 तक हो जाएगी। तो आज की वीडियो में आपकी खिदमत में लेकर आ गए हैं जी। कल्टस लवर मॉडल की बात करें वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लाहौर नंबर है जी। और पूछते हैं गाड़ी के जो ऑनर हैं वो गाड़ी के अंदर मौजूद हैं और चेक करें जी। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की सर 2 मिनट देना, चेक करता हूँ जी मज़ीद डिटेल गाड़ी के हवाले से। 2004 मॉडल
चार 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 फ्रंट सर खोलो। 4 मॉडल ना? जी जी 2004 मॉडल। पूछते हैं जी डिटेल, और तो ऐसी वैसी की बात नहीं होती। बताएं सर, जेन्युइन शावर क्या सीन है? टोटल जनरल टोटल की टोटल, जी। कोई एक बटन भी टचिंग नहीं है? नहीं कोई बैटरी के वाले से या कोई इंजन, कोई ऐसा कोई ऐसा वैसा कोई काम शाम कोई कोई भी करवाने लायक? कोई भी नहीं। एवरेज में एवरेज एसी की गैस एसी की गैस है। चलो अच्छी बात है, आपने खुले लफ्ज़ों में बता दिया। और कोई इसमें के अलावा काम? कोई नहीं। और एवरेज कभी नोट की होगी? 14-15। और टायरों की क्या अपडेट कहेंगे कि 100 में से कितने होंगे? अच्छा, दरमियाने। तो ये है जी इधर से गाड़ी की लुक, और नीचे भी जिस भी मैं आपको दिखा ही देता हूँ। फिर आपने कहना है कि कल्टस का नीचे क्यों नहीं दिखाया जी, और अभी तक आपने लाइक नहीं किया होगा यकीनन, तो कर दें। अच्छा जी, यहाँ से मैं आपको दिखाऊँ तो कुछ ये लुक बन रही है, और वहाँ से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि आपको इस गाड़ी का रिव्यू कैसा लगा या ये गाड़ी कैसी लग रही है। कल्टस टोटल जेन्युइन। डॉक्यूमेंट के हवाले से बता दें। लाइफ टाइम है आपके अपने नाम पे, और देने वाली बात क्या है और डिमांड वगैरह क्या है? 9 लाख रुपए डिमांड है, मौके पे कमी पेशी। 9 लाख? मॉडल 2004 9 लाख है, मौके पे कम पेशी हो जाएगी। ये तो मैं लेकर आ गया हूँ जी सुजुकी मैरान। मॉडल की बात करें तो 4 मॉडल 4 मॉडल बता रहे हैं। 4 है, शावर है, जेन्युइन है, क्या सीन है? शायद ये टोटल जेन्युइन है। टोटल की टोटल जेन्युइन है, जो भी है। थोड़ी बहुत टचिंग होगी बाहर, बकाया टोटल जेन्युइन। खोलिएगा ना फ्रंट। रावलपिंडी नंबर है जी, और बाहर से तकरीबन 20% टचिंग है। कितने परसेंट टचिंग है? 20-30% होगी टोटल जेन्युइन। फ्रंट पट्टी मट्टी अपनी है, लाइफ टाइम क्लियर और अपने नाम पे है। लाइफ टाइम है, क्लियर है, अपने नाम पे है। कुछ 10 रुपए का काम है, 20 रुपए का काम, कुछ बताए ना। कुछ काम किसी एक मतलब कोई इंजन में कोई काम नहीं है, कोई किसी किस्म का मसला नहीं, कोई लेता है आपसे फुल कोई ऑर्डर में बिल्कुल A1 बेगम हो बिल्कुल गए। A1, 1 रुपए का खर्चा नहीं है गाड़ी के ऊपर। मैकेनिकल भी नहीं है और बॉडी वर्क भी नहीं है। वाइज भी कोई चीज़ नहीं। पीछे डिग्गी विग्गी खोलिएगा। ये है जी पीछे से गाड़ी की हालत मैं आपको दिखाऊं तो कुछ ये लोग बन रही है। और अच्छा जी, यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ जी गाड़ी की हालत। अपनी कंडीशन में, अपनी सीटों में गाड़ी है। ये स्पीकर वीकर, स्पीकर ये चालू पोजीशन में है। अच्छा वर्किंग में है। और टायरों की क्या अपडेट है? कितने परसेंट हो गए? थोड़े नरम है या ठीक हैं? बेहतरीन कंडीशन में अलाय रेम है, ये वो सब कुछ मतलब ठीक लुक में है। और इधर सिर्फ गाड़ी की हालत में आपको दिखाऊं तो ये भी गुड है। ये लुक में आपको दिखाऊं तो कुछ ये हालत भी आप चेक कर सकते हैं। अच्छा जी, चेक करें और बताएं गाड़ी की हालत आपको कैसा लग रही है ये वाली गड्डी। और सिक्योरिटी सिस्टम लगा हुआ है गाड़ी में। सिक्योरिटी सिस्टम भी लगा हुआ है। ये रिमोट है। और इसमें क्या क्या फंक्शन है जी? इसमें लॉक अनलॉक, ये है लॉक अनलॉक है, अनलॉक है ये। और ये इसका जो है वो अगर इसको साइलेंट करना हो वो हो सकता है। अच्छा, वो साइलेंट भी हो सकता है, ठीक हो गया। और ये बकाया सब ये भी इसका ऑन ऑफ का सिस्टम है। इसको अगर ऑफ करना है ऑफ कर दें, ऑन करना है ऑन कर दें। और इसके बाद और सिक्योरिटी सिस्टम अंदर इंस्टॉल है काफ़ी हैं। जी जी, बकाया गाड़ी अंदर से आपने देखी है बिल्कुल 0 मीटर, किसी जगह जंग नहीं है, कोई गली भी नहीं है, कोई क्रैकिंग नहीं है। फ्रंट से भी 0 मीटर गाड़ी है। फ्रंट से भी 0 मीटर गाड़ी है। तो मॉडल क्या बता रहे थे? 2004 मॉडल। 4 मॉडल है। पिंडी नंबर, डॉक्यूमेंट सब क्लियर, अपने नाम पे है, फाइल कंप्लीट है इसकी, हाथों में हर चीज़। देने वाली बात क्या है, डिमांड क्या कर रहे हैं? डिमांड 7.5 कर रहे हैं। बकाया ये है कि लेने वाला बंदा आएगा तो वो खुद उससे थोड़ी बहुत कमी पेशी कर लेंगे। मतलब मौके पे 1 to 1 टेबल टॉक होगी तो खुला प्यार मोहब्बत हो जाएगा। जी जी, खुला तो नहीं होगा, लेकिन ये है कि नहीं ना, ऐसे इतना ड्राई ज़्यादा ना नहीं वो ये सोच के रहा है खुला प्यार मोहब्बत हो जाएगा। वो आपकी बात ठीक है, लेकिन असल में इसमें इतना है नहीं है ना।
आपको पता है कि जो सही कंडीशन वाली गाड़ियाँ हैं, साफ गाड़ियाँ हैं, वो बहुत महंगी हैं, लोग बहुत पैसे मांगते हैं उनके। ये हमें काम करवा के मुझे खुद ये 8 मतलब बाहर से शावर होती तो फिर पैर में खुला हो जाता, लेकिन जेन्युइन है लेकिन टोटली। बाहर से भी गाड़ी देखें ना कि 70% बाहर से गाड़ी जो है अपनी कंडीशन के अंदर अच्छा, डिग्गी बानट देखें, ये साइड वाइड टापे देखें, ये दरवाज़ा देखें, वो वाला गेट देखें, पीछे मतलब ना होने के बराबर टचिंग है गाड़ी। तो सही हो गया। कंडीशन में आपको पता है 8-10 मॉडल की गाड़ियाँ बड़ी मुश्किल से मिलती हैं। तो ये डाउन मॉडल का जितनी भी गाड़ी कंडीशन पे इसके पैसे होते हैं। लेकर आ गए जी हुंडई सेंट्रो के लवर्स। और मॉडल की बात करें तो 4 मॉडल हैं, 5 की रजिस्टर। शावर्ड है, जेन्युइन है, क्या सीन है? ये शावर्ड है, पुरानी है ना, पुरानी है तो बाहर से मुकम्मल शावर्ड है, थोड़ी शावर्ड है। तकरीबन कितने %? बोनट सही है ये। अच्छा, नीचे से शावर्ड है, बानट छत वो जेन्युइन है। खोलिएगा बानट, चेक कराता हूँ मज़ीद डिटेल आपको। और अब सर ये बताएं, सीलो मीलो की गारंटी है? कोई बंदा अपना डेंटर पेंटर ले है? अब ये बताएं, कोई लेता है हल्का फुल्का, क्या उसे काम करवाना पड़ेगा? मैकेनिकल बॉडी में कुछ ऐसा वैसा जो भी है, खुले लफ्ज़ों में बताएं। मैकेनिकल की तो आपको पता है कोई गारंटी नहीं लेता है। गारंटी नहीं है मैकेनिकल, लेकिन आपके पास कैसी चल रही है? कुछ आइडिया? एक होता है ना पहले से, हाँ वो है अभी मांग रही है काम, वो करवा लें तो बेहतर है, ऐसा वैसा कोई काम? हाँ ऐसा वैसा। ऑटोमेटिक है। अच्छा, ऑटोमेटिक में है, ऑटोमेटिक में है, ज़हन में रखिएगा। और एसी वर्किंग है, हीटर भी वर्किंग है। एसी वर्किंग, हीटर वर्किंग है। चलिए इंटीरियर देखते हैं। टायरों की क्या अपडेट है जी? टायर नए हैं। कितने %? 80 जी 80% कह सकते हैं। खुलती है इसकी डिग्गी में की नहीं? जी खुलती। खोलिएगा ना, चेक करते हैं जी बिहाइंड इसकी डिटेल और शेयर करता हूँ आपके साथ। फ्रेश नज़र आएगा? ये ऊपर कीजिएगा या दूर है कहीं? अच्छा, ये है जी गाड़ी की, इधर से लोग सीलो की गारंटी बता रहे हैं। डॉक्यूमेंट की भी गारंटी है सर? जी डॉक्यूमेंट क्लियर बिल्कुल। जी नाम पे। अच्छा, एसी में कितनी एवरेज देती है? ठीक है, तकरीबन 14-15 14-15 का तकरीबन जी नॉर्मल। अंदर इंटीरियर गाड़ी का चेक करते हैं, दरवाज़ों के ऑप्शन। अच्छा, पावर विंडो 4 चारों हैं? पिछले भी? जी पिछले भी काम कर रहे हैं, अगले की हेल्प लेनी पड़ती है? करते हैं। काम करते हैं। अच्छा, इधर से भी LCD भी आपको नज़र आ जाएगी और मज़ीद डिटेल ऑटोमेटिक में है, ये भी ज़हन में रखिएगा। अच्छा, छत वगैरह की भी मैं आपको हालत दिखाऊँ तो कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी। पिछला दरवाज़ा ओपन करते हैं, ये डिटेल भी आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा, इधर पावर विंडो कुछ ऐसे हैं जी, सही हो गया। और अब ये बताएं, कोई आपका करीबी बंदा निकल आए, वो कहे कि कुछ महीने, 2 महीने, 3 महीने टाइम या एतबार जिस पे आ जाए, हो सकता है ज़्यादा एडवांस आपको दे दे पैसे, थोड़े पैसे उसके पास शार्ट हों, 2 महीने टाइम करना चाहे? असल में ना हमने तो अपने यूज़ के लिए रखी है। नहीं वो तो बात ठीक है, लेकिन एतबारी बंदा चले ठीक हो उस तरह तो मुमकिन है, एतबार जिस पे आ गया मुमकिन है जी, कुछ 2 महीने 3 महीने जितना भी टाइम हो सकता है। अब ये बताएं, फुल फाइनल बताइएगा, गाड़ी की डिमांड क्या कर रहे हैं? गाड़ी की डिमांड हम कर रहे हैं 875। 875 कर रहे हैं, मॉडल 4 है, 5 रजिस्टर्ड है। और फुल फाइनल सर कितना है? 8.5। मतलब आपका जहन है मौके पे जितनी लड़ाई छड़ाई हुई उसके बाद 8 तक है आखिरी लिमिट, है ना? 8 भी नहीं, थोड़ा सा है ना। मतलब 8 से ऊपर अगर हो जाए तो खर्चा वो पास रख लेंगे, थोड़ा बहुत है। तो आज की वीडियो में आपकी खिदमत में लेकर आ गए हैं जी हुंडा सिविक मॉडल। आए ना, पास आए ना। 4 मॉडल है, हुंडा सिविक है। मुकम्मल जेन्युइन है या जेन्युइन? आए ना सर, बताए ना कुछ। किधर है सर? अच्छा, ये भी स्प्रे है। और उसके अलावा इस साइड में इधर बाकी आप खुद और मुकम्मल जेन्युइन है सर। और सर इसके अलावा ये बताएं कि आए ना, बानट खोलिएगा, डिटेल लेते हैं जी मज़ीद। सर कोई ले तो तकरीबन उसे क्या काम करवाना पड़ेगा, काइंडली अगर बता दें। हाँ जी, इसमें कुछ काम भी नहीं है, हल्का फुल्का कुछ हल्का फुल्का, बस यहाँ से कुछ आवाज़ आ रहा है, मुझे पता नहीं है। इस साइड से, इस व्हील से वो भी बहुत स्लो आता है।
मोड़ छोड़ मोड़े तो इसी तरह अच्छा और इसमें और कुछ काम नहीं है। अच्छा इसके अलावा एवरेज क्या देती है पेट्रोल गैस पेट्रोल में? एवरेज सीएनजी में है। सीएनजी में है? सीएनजी पेट्रोल दोनों में दोनों हैं। अच्छा हम ज्यादा सीएनजी यूज करते हैं। अच्छा आप ज़्यादा सीएनजी यूज करते हैं। सीएनजी और नंबर इसका किधर का है जी? सिंध का? सिंध का है। फाइल बाय हैंड है। फाइल बाय हैंड है। ओरिजिनल नंबर प्लेट लगे हुए हैं। सब कुछ अवेलेबल है कागजात में? सब कुछ। अंदर देखते हैं जी गाड़ी की हालत, इंटीरियर और पावर विंडो है जी आपको नज़र आ जाएगा। और उसके बाद मैनुअल में है सीन कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी गाड़ी की हालत। और कोई आपका अपना करीबी बंदा निकल आया, वो कहे कि 2 महीने 4 महीने ज़्यादा पैसे मैं दे देता हूँ, टाइम हो सकता है? कम हो सकता है। हैं? कम टाइम तो जितना कम हो अच्छा होगा। मतलब मैं बाहर जा रहा हूँ। आप बाहर जा रहे हैं इसलिए भेज रहा हूँ। तो मतलब फिर इस मजबूरी में कम कीमत में दे देंगे? मजबूरी से नाजायज फायदा नहीं होता। वही ना, लोग कहते हैं चले जा रहे हैं फटाफट, ज़्यादातर लोग आ जाते हैं, मजबूरी से फ़ायदा उठाते हैं, तो वो सीन है नहीं ऐसा मजबूरी नहीं। मैं खुद अल्हम्दुलिल्लाह यूएनएचसीआर डिपार्टमेंट में डॉक्टर और ये जी जनाब है जर्नलिस्ट है। अच्छा आप बैठ जा रहे हैं। अच्छा तो अब ये बताएं, एक तो होती है ना डिमांड, एक होता है आखिरी फाइनल जो आपने घर से निकले हैं सोचे हाँ इससे नीचे नहीं दूंगा, ऊपर जितना लगे। आप खरीदना चाहते हो? नहीं वो तो चैनल पे जो देखेंगे वो सीन होगा ना। आप काइंडली वो बताएं। मैं 13 लाख की फुल फाइनल कितना होगा आखिरी? 12.5। 11.5 ऊपर वाला आ जाए? 12.5 12.5 फुल फाइनल है। लेकिन मौके पे 12.5 वाला है, थोड़ा बहुत और भी हो जाएगा ना प्यार मोहब्बत? बस 10,000 5,000। इस आज की वीडियो में सुजुकी मैरान आपकी खिदमत में लेकर आ गए हैं। मॉडल कौन सा है? ऑनर बाहर आते हैं तो पूछते हैं। सर कौन सा मॉडल बता रहे थे? 4 मॉडल है जी। और बाहर से शावर्ड है सर, क्या सीन है? अंदरों पार मुकम्मल शावर्ड है। कोई एक्सीडेंट वगैरह भी? वो गारंटी है? सीधा नहीं? हाँ बिल्कुल सीधा जी। सर बानर खोले, चेक करते हैं जी मज़ीद डिटेल गाड़ी की। और नंबर वगैरह किधर का है जी? इस्लामाबाद नंबर है। अच्छा सीलो की गारंटी है? वो बंदा अपना डेंटर पेंटर ले है बेशक? नहीं सीलो में ठीक है गाड़ी। नहीं गारंटी भी है या सिर्फ ठीक है? इसी तरह ही लिया मुझे। कितना टाइम हो गया आपके पास सर? 4 महीने। अच्छा 4 महीने। अब आप ये बताएं कि कुछ थोड़ा बहुत ले गाड़ी तो थोड़ा बहुत कोई बंदा ले तो क्या काम करवाना पड़ेगा उससे? थोड़ा बहुत कुछ कोई मैकेनिकल कोई आया, कुछ बैरिंग आवाज़ बिल्कुल ओके? अच्छा मैकेनिकल के लिहाज से बिल्कुल ओके है जी। क्या एवरेज देती है? एवरेज ठीक है तकरीबन कितनी? 16-17। ये सर खोलिएगा। अंदर से इंटीरियर भी गाड़ी का चेक करते हैं जी, आपको दिखा देते हैं। और कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी गाड़ी की। इधर से लोग ये है जी गाड़ी है, सीटें भी अच्छी लुक में है समझ लें। सर डिग्गी शिग्गी खोल बताइएगा, डिग्गी वगैरह खोलिएगा। कुछ ये लुक बन रही है गाड़ी की। और टायर भी ठीक है, गए गुजरे नहीं है। कौन सा मॉडल है? 4 मॉडल है। पीछे से भी सीएनजी वाला ऑप्शन नहीं है, पेट्रोल ही है। और ये है जी गारंटी। अच्छा सर 4 मॉडल है तो कोई बंदा आपका करीबी बंदा निकल आया या जिस पे एतबार आ जाए उससे ये गाड़ी किस्तों पे मिल सकती है? किस्तों पे मिल सकती है? कोई एतबारी बंदा निकला है? किस्तों पे? अच्छा वो सीन नहीं है। क्या डिमांड कर रहे हैं सर? 6.5 लाख रुपये। फुल फाइनल कितने तक हो जाएगी? बिल्कुल आखिरी वाली, क्योंकि चैनल पे पूछते हैं ना कि आखिरी पूछा करें, हमारा माइंड बने तब। 6,30,000 रुपये 6.30 फाइनल कह रहे हैं। लेकिन मौके पे अगर आप भाई को एग्री कर पाए तो अलग बात है। हुंडई सेंट्रो। और ये कौन सा मॉडल है जी? 2004 मॉडल है। ये शावर्ड है, क्या सीन है? ये नीचे शावर है, छत पर आपने छत और डिग्गी शिग्गी ये अपनी है, नीचे से शावर्ड है, नीचे से फ्रेश लुक के लिए। अपनी सीलों में ये बताएं। लाहौर नंबर है हुंडई सेंट्रो एक्सियो। और पीछे आप देख सकते हैं नाम वगैरह। गाड़ी की हालत अगर मैं आपके साथ शेयर करूं तो सीटें हैं, ये भी आप देख सकते हैं। है इसका सीएनजी का ऑप्शन या नहीं? ये सिर्फ पेट्रोल वाली है। और देखते हैं जी इसकी हालत इधर से कुछ ऐसे घुमा के अगर मैं आपको दिखाऊं तो हैं। सीटें भी आप चेक करें कैसी है, फ्रेश हैं कि नहीं है। और ये कितनी चली हुई है? फ्रेश इंजन है कि नहीं? कितनी चली हुई है? फ्रेश इंजन है कि नहीं?
चली तो ये बहुत सारी है। अच्छा, ये बहुत ज़्यादा चली हुई होगी, 4 मॉडल है तो इस लिहाज से। जो पिछली एक और दिखाई थी ना वो 6 मॉडल थी, कुछ हज़ार चली हुई थी, लाख भी नहीं हुआ था, वो इंजन नया था। जैसे गाड़ी की हालत कुछ ये लुक है जी। और नंबर शंबर जो है वो लाहौर का है। कोई इसमें कुछ थोड़ा बहुत कुछ तो होगा ना, अब गाड़ी थोड़ा बहुत फ्रेशता तो नहीं होती, कुछ तो बता दें, कोई ले थोड़ा बहुत क्या काम है सर? बस काम वगैरह इसमें कुछ भी नहीं है, टायर 0 मीटर लगे हैं, इंजन बेहतरीन है। ये भी सीलो शीलो की गारंटी है, सीलो की गारंटी, डेंटर पेंटर ले है बेशक। जी जी। अच्छा सर, क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? इसकी डिमांड है 770। 770 है तो ये सिर्फ पेट्रोल है। फुल फाइनल कितने तक हो जाएगी? 680 वाला आ जाए, 680 वाला ना 680 वाला नहीं है, 780 7 ही अगर कम अज़ कम हुआ तो। सुजुकी आल्टो, अल्टस नहीं आल्टो, लाहौर नंबर है, VXR में है, 4 मॉडल है। शावर्ड है, क्या सीन है? बाहर से क्या मुकम्मल अंदर से सीलो में है कि नहीं ये बताएं थोड़ा, या कोई है सील टूटी हुई? अंदर से ठीक है गाड़ी। नहीं मतलब सीलो में जो गारंटी होती है वो है सीलो में? ये सीलो इसकी ओरिजिनल है या नहीं? बस कुछ हैं कुछ नहीं है। अच्छा ये बताएं मैकेनिकल गाड़ी कैसी है, अगर कोई ले थोड़ा बहुत क्या काम करवाना पड़ेगा? साफ है, कोई काम नहीं है, अंदर से मैकेनिकल फिट है। और बॉडी में जो है वो है, बॉडी में काम है, बॉडी में है जी, लाहौर नंबर है। और इसके बाद ये अंदर से गाड़ी की हालत चेक करते हैं और मज़ीद डिटेल आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। गैस है, CNG नहीं? पेट्रोल में एवरेज क्या दे रही है? 17 तक एवरेज दे रही है। अच्छा ठीक हो गया। और इधर से गाड़ी की हालत कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी। और ये है जी गाड़ी की लुक हैं। पिछला दरवाज़ा भी ओपन करते हैं जी। मैकेनिकल बॉडी में है। सीटें शीटें क्यों इतनी हालत रफ़ की हुई है जी गाड़ी की? अपने पास नहीं होती? वैसी अच्छा बस और नहीं जी नहीं। अच्छा पीछे से गाड़ी की हालत में आपसे करूँ तो कुछ ऐसे नज़र आने वाली है। अच्छा आप ये बताएं डॉक्यूमेंट करेगा क्लियर 100%? डिमांड कितनी कर रहे हैं? 5.5। अच्छा 5.5 डिमांड कर रहे हैं। अब किस्तों पे भी गाड़ी मिल सकती है या नहीं ये भी मैं पूछता हूँ जी इनसे। और टायर वगैरह की हालत इधर से कुछ ऐसे नज़र आने वाली है जी। इधर से भी मैं आपके साथ शेयर करूँ तो कुछ ये नज़र आने वाली है, लेकिन मैं अब मज़ीद डिटेल पूछता हूँ अगर वो अकेले में थोड़े होते हैं तो। अब ये बताएं भाई साहब, अगर कोई आपका अपना करीबी बंदा निकल आए तो वो कहे कि जिस पे आपको 100% एतबार आ जाए, वो कहे कि मुझे कुछ महीने किस्तों पे टाइम पे चाहिए, गाड़ी मिल सकती है? या बंदा आपके सामने आए 1 to 1 बैठे अगर पसंद आ जाए तो हो सकता है? आज ही कर ले, मतलब किस्तों पे मिल सकती है गाड़ी? हैं किस्तों पे नहीं टाइम पे। मतलब वो ही ना, वो किस्तें ही हुई ना, कुछ टाइम होगा कुछ देगा तो कुछ टाइम किस्तों पे हैं। पैसे बढ़ेंगे। हाँ वो तो फिर ज़ाहिर बात है, बंदा 1 to 1 बैठेगा तो कुछ तो डील हो जाएगी। अब ये बताएं डिमांड तो आप कर रहे हैं, फुल फाइनल कितना है नकद वाला? नकद वाला 5-30 तक हो जाए। कि मैरान मॉडल की बात करें तो 4 मॉडल है। अच्छा ये टैक्सी ओरिजिनल है या बाद में कलर करवाया है? ये बाहर से टैक्सी है, बाकी अंदर से और फ्रंट से ओरिजिनल है। अंदर से और फ्रंट से ओरिजिनल है? नहीं इसका जो जेन्युइन कलर वो कौन सा था? जेन्युइन टैक्सी में ही है। अच्छा टैक्सी में आई है। इसके सर आए ना बानर खोलिएगा, चेक करते हैं जी। मज़ीद बाहर से शावर है और अंदर से जेन्युइन, अंदर से जेन्युइन, फ्रंट जेन्युइन है। कोई है कोई टचिंग मचिंग वाला सीन? टचिंग तो नहीं है, बस ये हल्की सी कलम लगी है। अच्छा ये है जी, हल्की सी बता रहे हैं। और अपनी सीलों में नहीं है? अपने सीलों में जेन्युइन है। इधर से नहीं है सीलों में? फिर सील जेन्युइन ही है, सब कुछ जेन्युइन, सिर्फ हल्के से रंग उतर के कलम लगाई है। अच्छा कलम वगैरह लगाई है जी सामने। और नंबर इसका किधर क्या है जी? लाहौर नंबर है। अच्छा ये बताएं अगर कोई लेता है आपसे गाड़ी तकरीबन क्या काम करवाना पड़ेगा उसे? काम तो इसमें इंजन वाइज और बॉडी वाइज काम नहीं है। अगर कोई ले घर के लिए और प्राइवेट करवाए फिर कागज़ों पे थोड़ा सा खर्चा उनका आएगा। इंजन वाइज भी नहीं है, बॉडी में भी नहीं है कोई काम? कोई काम नहीं। कोई ले तो कागज़ों में थोड़ा खर्चा है जी, अगर कोई फैमिली यूज़ के लिए ले तो वो फिर प्राइवेट करवाने के लिए कागज़ों पे थोड़ा सा खर्चा है। वैसे क्या ये सरकारी है? नहीं हाँ ऐसे क्या है? वैसे ही अगर चलाए तो टैक्सी के लिहाज से ये परमिट इसके होते हैं ना। अच्छा अच्छा हर बंदा उसके हिसाब से नहीं चला सकते, परमिट वगैरह होते हैं। अच्छा और फिर वो करने पड़ते हैं। वैसे लाइफ टाइम है ये? नहीं वो करवानी पड़ेगी फिर? 2020। अच्छा टोकन वगैरह हैं 2020। और इसके टायर जो है वो कब चेंज किए हैं जी? टायर तकरीबन इसके हो गए 3 महीने। 3 महीने हो गए हैं, फ्रेश टायर बिल्कुल लग रहे हैं जी। और इसकी पिछली डिग्गी खोलिएगा जी।
अच्छा, इसका टायर वगैरह नहीं साथ मिलेगा, स्टपनी वगैरह हैं? वो किधर की है, किसी को दे दिए? अच्छा, कितना टाइम हो गया आपके पास है? मेरे पास हो गया तकरीबन 2 महीने हो पहले गए। जिसके पास थी वो हमारा दोस्त है, उसके पास है। अच्छा, वो फिर अपना ही बंदा था आपका। अंदर से जेन्युइन जी, अंदर से भी कोई खामियां खूबियां कोई खास? और खामियां तो इस तरह की होती हैं, अगर कोई काम शाम कराने में बॉडी नरम हो, गाड़ी की बॉडी शाडी सब कुछ ठीक है। अच्छा। इंजन भी ठीक है, बस परमिट गई है, अगर कोई करवाए परमिट वगैरह का है जी। और मैकेनिकल बॉडी में जो है, बॉडी में वो तो मैंने आपको दिखा दिया, और मैकेनिकल कोई मसला नहीं है। मैं खुद वर्कशॉप का हूँ। अच्छा, आपकी खुद वर्कशॉप है? मेरी अपनी कंसल्टिंग की दुकान है। अच्छा, इनकी खुद वर्कशॉप है जी, फिर तो कुछ मैकेनिकल के वाले से सवाल बनता ही नहीं है। अच्छा, आप ये बताएं, एक तो होती है ना डिमांड, और एक होता है बिल्कुल आखिरी फाइनल लास्ट वाला, जो बंदा घर से निकलता है ना बिल्कुल सोच कर आता है यार इससे नीचे नहीं दूंगा, ऊपर ऊपर जितनी कोशिश है। भाई क्या डिमांड फाइनल तो बताएं? वैसे हमने 5 रखी है, बाकी ये है कि गाहक होते हैं वो भी डिमांड कम ज़्यादा करते हैं, लेकिन ये है कि फाइनल 4.5 की देनी है गाड़ी। 4.5 वाला बंदा आपके पास आता है, चैनल वगैरह पे वीडियो वगैरह देख के उसे गाड़ी पसंद आ जाती है, मौके पे आता है, और भी थोड़ा बहुत प्यार मोहब्बत हो जाएगा। ये फाइनल है, क्योंकि गाड़ी में कोई काम नहीं है, ना बॉडी वाइज ना इंजन वाइज, सिर्फ इसके बाद वही आपको क्या है कि कागज़ों का तकरीबन 30,000 रुपया खर्चा है। वो अगर वो करवा ले बाहर से, बाकी रंग करा के 5.5 लाख, अगर प्राइवेट कराए 5.5 लाख की गाड़ी है, और उसका टोटल 50-60 हज़ार रुपया और खर्चा नहीं है। और मॉडल कौन सा बता रहे थे? 4 मॉडल है। 4 मॉडल है। नहीं, 4.5 आप कह रहे हैं, फुल फाइनल 4.5 है। जी, मौके पे भी थोड़ा बहुत नहीं हो जाएगा, किराया वगैरह खाना पीना छोड़ देंगे। वही आपको कह रहे हैं कि ये हमारी खुद अपनी जो डिमांड है, बाकी डिमांड तो 5 कर रहे हैं, लेकिन फाइनल देने इतने की है। लेकिन मौके पे कोई शायद हो जाए हैं। वो अगर मौके की बात है 4-5 और ऊपर नीचे वो हो जाएगा। होंडा सिविक और फुल ऑप्शन है। बाहर से ये मॉडल कौन सा है? मॉडल 2004 मॉडल है। 2004 मॉडल है। बाहर से शावर्ड है, क्या सीन है? बाहर से सिर्फ मैंने शौकिया 2K का शावर करवाया, सिर्फ साइडों पे। आप ये डॉट्स वगैरह देख रहे होंगे। किधर से करवाया था शावर्ड? बिल्कुल इससे नीचे नीचे। इससे नीचे नीचे। ये शौकिया मतलब क्या, जो चमक वाला होता हो है? जाता है थोड़ा, तो उसके लिए चमक के लिए अब छत आप हाँ, छत जेन्युइन है जी। आप देखें, और नीचे से भी आपको शायद फ़र्क नज़र आ रहा होगा, वो जेन्युइन है। ये भाई ने शौकिया तौर पे करवाया है। थोड़ा कलर मज़ा नहीं कर रहा था, तो फ्रेश कलर के लिए ठीक हो गया। इसका बानेट वगैरह डिग्गी खोल के बताइएगा ना, ताकि मज़ीद बातें भी। टायर वगैरह भी आप देखें जी, काफ़ी स्टाइलिश से। इसके अलावा रिम्स वगैरह भी इंस्टॉल है। और जी टायर वगैरह नहीं लगे। कब कितना अर्सा हो गया जी गाड़ी आपके पास है भाई? 5-6 महीने मेरे पास। 5-6 महीने हुए हैं। तो इसकी असेंबली जेन्युइन D15 की असेंबली जो है वो मैंने रखवाई है इसके अंदर। इसकी असम्बली D15 की, D17 की आती है। एवरेज बहुत ज़्यादा होती है। उसकी पेट्रोल एवरेज इसमें जो है एवरेज अच्छी होती है, क्योंकि ये D15 है। जो कंपनी फिटेड आती है वो D15 ही आती है। बाद में लोग अल्ट्रेशन करवा के उसमें अंदर जो है D। और ये कितनी एवरेज दे रही है D15? ये तकरीबन लोकल 15 से 14-15 विद एसी? विदाउट एसी। विदाउट एसी। विद एसी 12-13। और नंबर लाहौर का है 1175। और कोई लेता है तो तकरीबन भाई क्या काम करवाना पड़ेगा? कोई इसके अंदर मेन फॉल्ट ये आते हैं इन गाड़ियों में कि इनकी ABS ब्रेक वगैरह या सनरूफ वर्किंग में नहीं होते इतने डाउन मॉडल के। अच्छा, सनरूफ भी वर्किंग में है। ABS ब्रेक तक इसकी हर चीज़। अच्छा, ABS ब्रेक तक इसकी वर्किंग हालत में है। और डिग्गी खोलिएगा पिछली, ये आप चेक करें टायर वगैरह, और ख़ास जो बातें होती हैं वो मैं रिपीट करता हूँ ताकि आपको आवाज़ मेरी तो क्लियर आ रहे, ताकि और इसकी भी आ सके। और पीछे आपने अपना नाम लिखवाया हुआ है, ठीक हो गया। इसका वो फर्श वगैरह नहीं नज़र आएगा? अच्छा, ये लोग आप चेक कर सकते हैं, ठीक हो गया जी। पैक गाड़ी है और ठीक हो गया। पावर विंडो चारों काम कर रहे हैं। ये मैं तब पूछता हूँ क्योंकि मेरे साथ एक सीन हुआ था, मैं गाड़ी में हम गए थे तो पिछला पावर विंडो नहीं काम कर रहा था, तो अच्छा ऑटोमेटिक में। तो ये रही जी गाड़ी की लुक हैं। और सनरूफ भी है, सनरूफ भी है, और गाड़ी काफ़ी अच्छी लुक दे रही है। फ्रंट इसका चेक करते हैं जी, मज़े का है वैसे इंटीरियर है जी, आप चेक करें। होंडा सिविक लवर। अच्छा भाई आप आए ना, एक तो अंदर आ जाओ। ये बताएं डॉक्यूमेंट क्लियर मिलेंगे? हर चीज़ क्लियर मिलेगी। ऑन नेम है गाड़ी, आपके नाम पे है? नाम पे है। एक्सचेंज करना चाह रहे हैं या नहीं, बस ज़रूरत है कुछ? अच्छा, ज़रूरत की वजह से। मॉडल है कौन सा ये? 2004 मॉडल है। एक तो डिमांड होती है ना, एक आखिरी फाइनल होता है, काइंडली वो डिमांड बताइए। मेरी जो है वो 1670 है।
16-17 फाइनल मैं मतलब 16 से ऊपर ही मतलब मिलेगी। 16 तक मतलब हो जाएगी। 16 से अबव ही होगी, नीचे नहीं। कोई 16 वाला बंदा आया वो कहे कि 15-80 कर लें, नहीं होगी, नहीं होगी किसी सूरत में भी। कभी भी नहीं। ओके, खेतों में लेकर आ गया हूँ 4 मॉडल सुजुकी कल्टस VXR है। और ये बताएं इसका शावर्ड है बाहर से, क्या सीन है ये बताएं। सिर्फ अगला पिछला बम्पर और एक ये पिछला चाहिए, बाकी इसके अलावा और कोई नहीं है, फुल जेन्युइन अंदर बाहर से। और इसके टायर वगैरह AC भी वर्किंग में है। जी अच्छा, CNG AC पेट्रोल दोनों वर्किंग में है। CNG पेट्रोल दोनों वर्किंग में हैं जी। इसकी मज़ीद डिटेल मैं आपके साथ शेयर कर, अंदर बाहर से मुकम्मल जेन्युइन सर कह रहे हैं। अंदर से गाड़ी की डिटेल मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जी। गाड़ी का छत भी क्लियर आपको देखने में नज़र आएगा और इसकी सीटें भी A1 ठीक हो गया। इसका सर और मैकेनिकल अगर कोई बंदा लेता है तकरीबन क्या काम करवाना पड़ेगा? इसकी सिर्फ इसका जो कराना पड़ेगा वो ब्रेकिंग करानी पड़ेगी बस। ब्रेकें टाइट करवानी पड़ेगी। हाँ जी, वो इसका बाइंड खोल के दिखा दे। बाइंड खोल के चेक करते हैं जी गाड़ी का एवरेज वगैरह कोई आइडिया है सर? 15-16 एवरेज है। CNG भी लगी हुई है इसमें। CNG भी है, 15-16 दोनों पे हैं ठीक हो गया। इस्लामाबाद नंबर है, ये भी प्लस पॉइंट है जी। इस्लामाबाद नंबर भी है और गाड़ी के टायर भी ठीक हैं जी। और इसके दरवाज़ों की अगर मैं डिटेल आपके साथ शेयर करूं, अंदर से गाड़ी LCD है या क्या है ये क्या है ये? अच्छा ये वैसे है, टेप लगी हुई है, स्लोशन टेप जिसे बोलते हैं ब्लैक वाली, वो लगी हुई है। और गाड़ी बिल्कुल A1 फुल फाइनल बताएं, मौके पे बेशक ना छोड़िएगा। अच्छा ठीक है, ये पहली बात है। 780 फुल फाइनल है, इसमें से 1 रुपया भी कम नहीं जाएंगे। इसमें एक किराया भी नहीं छोड़ेंगे, खाना पीना भी नहीं छोड़ेंगे, कुछ भी। हाँ, खाना मेरे साथ बैठे, खाना खाएं, चाय पियो मेरी तरफ से। सुजुकी आल्टो VXR 4 मॉडल, कलर बहुत प्यारा है और इस गाड़ी की लुक मैं आपको दिखाता हूँ। कलर अच्छा है गाड़ी का, है 4 मॉडल है लेकिन गाड़ी का जो कलर है ना, देखें आपको दिखाता हूँ, अच्छा है ना। गाड़ी का जो कलर है वो बिल्कुल A1 लुक में है, बहुत ही आला है। टायरों पे नज़र दौड़ाते हैं और ये रहे जी गाड़ी के टायरों की लुक। और फ्रंट हल्का सा बानेट जो है वो स्क्रैचेस वगैरह पड़े हुए हैं, ये आपको मैं दिखा देता हूँ अगर आप फोकस करके देख लें। मैं कोशिश करता हूँ आपको क्लियरली सब कुछ बताऊँ ताकि आप फिर बाद में गिला शिकवा ना करें ना। जो मुमकिन होता है मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाऊँ जो मुझे नज़र आता है। ये अगर आप गाड़ियों का शौक़ रखते हैं, गाड़ियाँ आप देखते हैं, वीडियोस अच्छी लगती हैं आपको, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। ये रही जी नंबर वगैरह हैं इस्लामाबाद। और अंदर से आप देखते हैं जी गाड़ी के लोग, और फिर मैं आपको इंजन गाड़ी के दिखाता हूँ। पावर विंडो एंड खुशबू अंदर से आ रही है जब दरवाज़ा खोला है तो काफ़ी अच्छी। ये रही गाड़ी की छोटी सी LCD एंड अंदर गाड़ी की हालत अंदर से फुली जेन्युइन है, सील टू सील है भाई का बोलना था। और वहाँ से मैं आपको दिखाऊँ कुछ ऐसी लोग है, सीटें हैं स्टाइलिश सी हैं, फटी पुरानी नहीं है। और बानेट कहाँ है जी, खोला है अभी तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अंदर से मैं आपको क्लियर हो गया ना, हाँ या कुछ रह गया तो I'm रियली सॉरी। मैं कोशिश करता हूँ। और अगर आप सोच रहे हैं अगर आपके पास पैसा है यहाँ से हल्का सा कुछ मेरे ख्याल में साइड से कुछ हल्की सी लगी हो शायद, मे बी, तो पैसा है अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो फिर गाड़ी का कारोबार करें जी। कोई पुरानी गाड़ी आपको नज़र आती है वो लेके आप उसे मॉडिफाइड करवा के हैं, इतवार बाज़ार में आके हैं, अच्छा भला मुनाफा टाकों में हैं, समझदार हैं वैसे आप। ये रही जी गाड़ी के लोग, इसका आप फुल फाइनल क्या कर रहे हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जी। ऑटो VXR 750 कर रहे हैं, मौके पे प्यार मोहब्बत हो जाना है। 4 मॉडल है सुजुकी बालिनो, वाइट कलर में, अंदर से फुल जेन्युइन है, बाहर से शावर्ड है। नंबर वगैरह आप चेक कर सकते हैं। अगर मज़ीद डिटेल में आपके साथ शेयर करूं गाड़ी की तो टायरों के वाले से इस गाड़ी का मुकम्मल अंदर बाहर से रिव्यू, कीमत वगैरह सब कुछ शेयर करेंगे। अगर आप गाड़ी का लेन देन का काम करते हैं, प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो आपको फिर आइडिया हो जाएगा कि ये गाड़ी कितना प्रॉफिट दे सकती है आपको। अगर आप फैमिली घर के लिए इस्तेमाल के लिए रखना चाहते हैं तो वो फिर अलग बात है, अंदर से बानर खोलना पड़ेगा, लेकिन बाहर से शावर्ड है गाड़ी। मैं बाहर से और मज़ीद डिटेल में आपके साथ शेयर करूँगा। टायरों के वाले से लोग अगर मैं आपको दिखाऊँ तो 50-50 कर सकते हैं, 60-50। बहुत घिसे पिटे भी नहीं है लेकिन घिसे पिटे हैं, बहुत बिल्कुल नए भी नहीं हैं। और अगर जी मज़ीद डिटेल में आपके साथ शेयर करूँ गाड़ी की तो बालिनो है। और ये रही जी गाड़ी की इधर से लुक, और पीछे से अगर मैं आपको दिखाऊं जी तो सुजुकी बालिनो 4 मॉडल, बाहर से शावर्ड है फुल और अंदर से भाई का बोलना है फुली जेन्युइन है।
और इसके बाद जी मैकेनिकल सब फिट हैं, कागजात क्लियर हैं सब कुछ। और इधर से मैं पावर विंडो आ जाते हैं इस गाड़ी के, ठीक हो गया। और 4 मॉडल वैसे आजकल क्या कीमतें हैं मार्केट में आप बता सकते हैं गाड़ियों की, तो काफ़ी मतलब भारी हो गई हैं महंगाई की वजह से। लेकिन बानेट भी खोलते हैं, लेकिन बानेट वाला हिस्सा मेरे ख्याल में इसका ख़राब नहीं खुल गया, वो मैं चेक करता हूँ। और मैनुअल में है। और इधर आप चेक करें जी गाड़ी की लुक, और वहाँ से जी हाँ वो जो दरवाजे का है खोलने वाला वो टूटा हुआ है। और पावर विंडो उधर भी आपको नज़र आएगी, स्पीकर वगैरह। और ये सीटों के हवाले से सीटें भी फटी पुरानी नहीं हैं, ठीक ही लग रही हैं। और अंदर से भी गाड़ी की लुक जी आप चेक करें, कपड़ा वगैरह लगा हुआ है, छत भी बिल्कुल फटा पुराना नहीं है, अच्छी लुक में है गाड़ी। और अंदर से बाइक का बोलना फुल जेन्युइन है। बानेट अभी इसका खोला है तो मैं क्यों ना आपको चेक कराऊँ जी इसकी इंजन के हवाले से लुक, थोड़ा आइडिया हो जाता है ना। किधर गया जी इसका, ये रहा जी शावर्ड है। बानेट काफ़ी भारी है, तो फिर जो भारी होते हैं वो थोड़ा शावर्ड वो मालूम हो जाता है। इंजन के वाले से भी आप चेक कर सकते हैं कौन सा इंजन लगा हुआ है। और इसके बाद जी अक्सर वहाँ पे लिखा होता है जी इंजन के वाले से जापानी सुजुकी मोटर्स, और ये भी लिखा, ये आप चेक करें सुजुकी बालिनो। शीशे के वाले से मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया हूँ, हल्का सा इस पर क्रैक पड़ा हुआ है, ये रहा। अगर आप लेन देन का काम करते हैं, गाड़ी को प्रॉफिट कमाते हैं, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर यहाँ से शीशे का इतना वो मसला नहीं होता है। वैसे जो फैमिली यूज़ के लिए गाड़ी को ढूंढ रहे हैं उनके लिए शायद उन्हें मालूम हो, वो इतना एक्सपेक्ट नहीं करें कि मतलब एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि यार ये वाली मतलब ऐसी वैसी नहीं चाहिए, हमें गाड़ी अच्छी वाली चाहिए। दूर से अगर मैं लुक आपको दिखाऊँ गाड़ी की तो कुछ इसी आप चेक करें। और भी काफ़ी गाड़ियाँ इस चैनल पर आने वाली हैं, इसकी जो फुल वो डिमांड कर रहे हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जी। फुल फाइनल तकरीबन 22 शावर्ड है, लेकिन 8 इसकी कर रहे हैं, 8, लेकिन मौके पे प्यार मोहब्बत हो जाएगा।